शोभा नाम की एक औरत जंगलों के बीच एक छोटी सी बांस की झोपड़ी में अपनी बेटी चुन्नी और मुन्नी को लेकर रहती थी। जब भी शोभा अपने खेत में काम करने के लिए चली जाती थी, तब शोभा की बेटियां जंगल के खूंटियों में खेलने के लिए और अपनी सहेलियों के साथ में चली जाती थी और उससे निश्चिंत होकर शोभा अपने खेतों में काम करती थी। शोभा के घर पर कोई भी काम करने वाला नहीं था, इसलिए शोभा अपने घर के खर्चे खुद ही चलाती थी। एक दिन शोभा खेत से काम करके आती है और अपनी बेटियों से कहती है कि मैं बहुत ही ज़्यादा थक गई हूँ। तभी उसकी बेटियाँ उससे कहती हैं कि माँ मुझे खाना दे दो, हमें बहुत ज़ोर से भूख लगी है। फिर शोभा उन दोनों बेटियों को एक एक प्लेट खाना दे देती है और कहती है तुम लोग को खेलने जाना है, तुम लोग चली जाओ, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा थक चुकी हूँ और मैं आराम करने के लिए जा रही हूँ। फिर उसके बाद शोभा की चुन्नी और मुन्नी दो बेटियां दौड़े दौड़े और गांव की अपनी सहेलियों के पास चली जाती है और फिर वह अपनी सहेलियों के साथ में छोटे से बगल में एक खूंटी था, उसी में वह खेलने के लिए चली जाती है और शोभा अपने घर पर सोने लगती है और वह चाहती थी कि कुछ मैं विश्राम कर लूँ। तभी उसके घर में एक सनका हुआ लोमड़ी आ जाता है और वह लोमड़ी सनका हुआ था, इसलिए वह काट लेता है और शोभा की काटने के वजह से खून बहने लगता है और इतना ज़्यादा खून बहता है कि शोभा की मृत्यु हो जाती है। और कुछ देर के बाद शोभा की आत्मा एक चुड़ैल बन जाता है और वह चुड़ैल कहती है कि अरे मैं इसी रूप में इस जंगल की झोंपड़ी में नहीं रह सकती, वरना मेरी बेटी मुझे देखकर डर जाएंगी। इस बांस की झोंपड़ी में अब मेरी बेटी कैसी रहेगी। तभी दोनों खेल कर आती हैं, तब कहती हैं अरे लगता है मम्मी अभी तक सोई हुई है, बहुत ज़्यादा शांत दिख रहा है। फिर वे दोनों जब घर के अंदर जाती हैं तो देखती हैं कि उसकी मम्मी नहीं है। फिर वे बहुत ज़्यादा निराश होकर रोने लगती हैं कि इस बांस की झोपड़ी में हम लोग अब कैसे रहेंगे, और वह दोनों बहुत ही ज़ोर से रोने लगती है। तब वह चुड़ैल को बहुत ज़्यादा दया आ जाता है और वह आती है अपने बांस के झोपड़ी के पास और कहती है मेरी बेटी मेरे बिना नहीं रह सकती है, इसलिए मैं अपनी बेटियों के पास अब जा रही हूँ। फिर उसके बाद वह बांस की झोपड़ी के अंदर आती है और अपनी बेटियों से कहती है कि तुम लोग डरो नहीं, क्योंकि मैं तुम्हारी माँ हूँ, मुझसे डरो नहीं।